दोस्तों भारतीय रेलवे ने एक ट्रेन को मॉडिफाई करके ऐसा रिकॉर्ड बना दिया जिसे कि आज तक किसी देश ने ऐसा नहीं किया। तो आइए जानते हैं कौन सी ट्रेन को मॉडिफाई किया गया है और किस लिए, इस छोटी सी वीडियो में। दोस्तों आजकल हर रूट पर वंदे भारत ट्रेन को चलाया जा रहा है और जहां पर ट्रेन नहीं चल रही है वहां पर बहुत जल्द चलने वाली है। लेकिन भारत में एक ऐसा रूट है जहां पर नॉर्मली वंदे भारत ट्रेन को नहीं चलाया जा सकता है। ज्यादातर उस रूट पर डबल डेकर ट्रेन चलती है जिसकी वजह से पटरियों पर लगे OHE वायर ज्यादा ऊंची है, जिसकी वजह से उस रूट पर नॉर्मली ट्रेन नहीं चल सकती। उसके लिए या तो ट्रेन के छत पर लगे पेंटोग्राफ की ऊंचाई बढ़ानी पड़ेगी या फिर सभी तार को नीचे लाना पड़ेगा। फिर भारत के इंजीनियर्स ने वंदे भारत ट्रेन को मॉडिफाई करके पेंटोग्राफ को ऊपर उठा दिया जिसकी ऊंचाई 7.2 मीटर कर दिया और वो अच्छे से काम भी कर रहा है। वह दिल्ली जयपुर रूट है जहां पर दुनिया का सबसे हाई राइज ट्रेन दौड़ाकर रिकॉर्ड बना दिया। क्या आपने वंदे भारत ट्रेन में सफर किया है? कमेंट में यस या नो लिखकर